देव जी ने दीक्षा ली। दीक्षा लेने के बाद कर्मों को खपाने के लिए तपस्या करने हैं वे जंगलों में चल दी। निरंतर कठोर साधना और तप आराधना करते हुए भगवान को हजार वर्ष बीत गए। इस बीच उनकी जन्मदात्री माँ मोरा देवी का दिल तड़स जाता है। अपने लाडले बेटे को देखने के लिए उसे पल पल क्षण क्षण अपने इकलौते पुत्र की याद आती है। देखिएगा फिर थाम कर प्रस्तुत नाटिका भी। हाय मेरा प्यारा बेटा ऋषभ, मेरे जिगर का टुकड़ा, मेरा दिल, मेरी जान, ना जाने कहां गया। देखो कितना अरसा बीत गया, मैं कैसे सब्र करूं, कैसे इस दिल को टिकाऊं, कैसे मन को समझाऊं। हे भगवान कब आएगा मेरा लाल। ओ बेटा Thank you.
Oh.
आप ने मुख से बोल दिया मैं कहता हूँ, मैं भी प्रभु दर्शन को तरसता रहता हूँ। दूर दूर तक सुभट भेजे दूर दूर तक सुभट भेजे लाए मैं आपकी पीड़ा को जानता हूँ, आपकी निश्चय ममता को पहचानता हूँ। माँ मुझे भी प्रभु ऋषभ की हर पल याद सताती है, उन्हें मैं भी एक पल को भी भूल नहीं पाता हूँ। मैंने उनके समाचार लाने के लिए दूर दूर तक सैनिक भेज रखे हैं। मेरी माँ आप चुप हो जाओ, रो मत। महाराज की जय हो, विजय हो। महाराज के लिए शुभ संदेश है, धरती के श्रृंगार, जगत के आधार भगवान ऋषभ देव अभी अभी उद्यान में पधारे हैं। आपको बधाई हो, शत शत बधाई हो। नगरी के उपवन में आनंद छाया है, संवसरण में ऋषभ देव की, संवसरण में ऋषभ देव की हो रही जय जयकार के नाथ बने। चलो मात जी गज सवारी आई है, सम शरण की देखो शान निराली है। ध्वजा चवल सिंहासन सोहे,
गजाचर सिंहासन सोहे अद्भुत रूप विशाल पुत्र मिलन मिले आतंक दो सुख का माता प्रभु ऋषभदेव की महिमा अपरंपार है। उनकी गरिमा का बयान शब्दों में नहीं हो सकता। वे तो सर्वज्ञ हैं, सर्वदर्शी हैं। नाच बने हो
सचमुच ही प्रभु तो वीतराग है, इनको किसी से मोह नहीं, मैं भी इनसे मोह क्यों करूं, संसार में कोई किसी का नहीं है। आगाले प्रभु के आदि तीर्थंकर भगवान ऋषभदेव की जय।
बलिदानी माता मोरा देवी की जय। आदि तीर्थंकर भगवान ऋषभ देव की जय।